ये चाराय फैसल पे ये टैंक नंबर वाले रेसे लगाते हुए जा रहे हैं। ये देखें, इनकी स्पीडें देखें। और फिर जब ये मार देते हैं लोगों को तो ये बोलते हैं कि बाइक वाला बीच में आ रहा हो तो बाइक वाले की गलती है। अभी इनकी स्पीडें चेक कर रहे हैं, रेसे लगाते हुए जा रहे हैं। अभी मैं इनसे बचा हूँ, बड़ी स्पीड से जा रहे हैं। ये देखें, इनके गाड़ी नंबर नहीं लिखे हुए और ये रेसे लगाते हुए जा रहे हैं। ये देखिए ये ओवरटेक कर रहा है और ये रेसे लगाते हुए जा रहे हैं। मैं आपको इनकी वीडियो बना के दिखाता हूँ। ये देखें कैसे रेसे लगाते हुए जा रहे हैं। बाइक वाले डर रहे हैं और ये सब ये जा रहे रेसे लगाते हुए। मैं आपको आखिर तक इनकी जहाँ तक मेरा रास्ता है इंशाल्लाह मैं आपको वीडियो दिखाता हूँ। ये देखें कैसे रेसे लगाते हुए जा रहे हैं और ये किसी की भी जान चली जाए इनको कोई परवाह नहीं है, बस इनको अपनी रेसे लगाते हुए जा रही है। मैं आपको आखिर तक दिखाता हूँ इनकी वीडियो। इनके नंबर भी नहीं लिखे हुए, पता नहीं चोरी के नंबर हैं, स्मगलरिंग कर रहे हैं, क्या कर रहे हैं। देख रहे हैं इनकी स्पीडें चेक कर रहे हैं। ये बाइक वालों को, गाड़ियों वालों को ओवरटेक करते हुए जा रहे हैं। इनकी स्पीड चेक करें और ये देखें ओवरटेक देखें बस। मैं इनको कहाँ से फॉलो कर रहा हूँ, इन लोगों ने मुझे काफ़ी ओवरटेक करा है। ये देखें सुरक्षा वाला बच्चा है। ये देखें इनकी स्पीड चेक करें।